जय जय राम। समिट समिट जल भर हित लावा, जिमि सदगुण सज्जन पहियावा। सरिता जल जल निधि महु जाई, होइया चल जिमि जीव हरि पाई। श्री राम जय राम जय जय राम। पानी इकट्ठा हो तालाबों में भर रहा है, जैसे अच्छे गुण सज्जन के पास स्वयं ही आ जाते हैं। नदियों का पानी समुद्र में जाकर इस प्रकार अस्थिर हो जाता है, जैसे जीव हरि को पाकर शांत हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल, समुझि परहि नहीं पंथ। जिमि पाखंड विवाद ते, गुप्त होहि सदग्रंथ। सियावर राम जय जय राम। पृथ्वी हरी हरी घास से ढकी है, जिससे रास्ता नहीं दिखाई पड़ता। जैसे पाखंड लोगों के विवाद से सदग्रंथ लोभ हो जाते हैं। चारों ओर मेढकों की बोली ऐसे सुहावनी लगती है, मानो ब्रह्मचारी वेद पढ़ रहे हो। बहुत से वृक्ष नए पत्तों के निकलने से ऐसे शोभित हो जाते हैं, जैसे साधक का मन ज्ञान उत्पन्न होने से होता है। मदार और जवासा के पत्ते झड़ गए हैं, जैसे अच्छे राज में दुष्टों का उद्यम जाता रहता है। ढूंढने से भी धूल नहीं मिलती, जैसे क्रोध धर्म का नाश कर देता है। खेती में भरी हुई पृथ्वी ऐसी शोभायमान हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष आयस अंधेरी रात में जुगनू जैसे शोभा पा रहे हैं। मानो गंभियों का समाज इकट्ठा हुआ है। महावृष्टि अधिक वर्षा होने से खेती की क्यारियाँ टूट जाती है, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती है। चतुर किसान खेती निरा रहे हैं, जैसे सज्जन मोर मद और अहंकार को दूर कर लेते हैं। चक्रवात पक्षी कहीं दिखाई नहीं पड़ते। जिस प्रकार कलिकाल में धर्म चले जाते हैं, उस प्रकार उसर में वर्षा होने पर भी घास तक नहीं जमती, जैसे संतों के हृदय में काँव पैदा नहीं होती। नाना प्रकार के जीवों से पृथ्वी वैसे ही शोभित हैं, जैसे स्वराज्य में प्रजा बढ़ती है। जहाँ तहाँ अनेक बटोही थक कर ठहरे हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने से इंद्रियां अस्थिर हो जाती हैं। कभी तेज हवा चलती है, जिससे मेघ जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के श्रेष्ठ धर्माचरण नष्ट हो जाते हैं। कभी बादलों से दिन में अंधेरा हो जाता है, कभी सूर्य निकल आता है। जिस प्रकार बुरी संगति को पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंगति को पाकर प्रकट हो जाता है। वर्षा बगद शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखहु परम सुहाई। फूले काश सकल मही छाई, जनु वर्षा कृत प्रकट बुझाई। श्री राम जय जय राम। हे लक्ष्मण, देखो वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूलों की काश सारी पृथ्वी पर छा गई है, मानो वर्षा ने अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। अगस्त के तारे ने उदय होकर रास्तों के जल को सोख लिया है, जैसे संतोष लोभ को ढूंढकर दूर कर देता है। नदियों और तालाबों का निर्मल जल सुशोभित है, मानो मोह से रहित संतों का हृदय हो। रस रस सुख सरिस सर पानी, ममता त्याग करहि जिमि ज्ञानी। जानि शरद ऋतु खज्जन आए,
पाई समय जिमि सुकृति सुहाए। जैसे ज्ञानी पुरुष ममता को छोड़ देते हैं, वैसे ही नदियों का, तालाबों का पानी धीरे धीरे सूख रहा है। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए, जैसे समय पाकर सुकर्म आ जाते हैं। पंक नरेनु सोहसी धरनी, नीति विपुन निप कै जसी करनी। जल संकोच विकल महमीना, अबुध कुटुम्बे जिमे धनहीना। बिना धूल और कीचड़ के पृथ्वी ऐसे सुशोभित हैं जैसे नीति में चतुर राजा की करनी। कहीं कहीं जल के कम होने से मछलियाँ दुखी हैं, जैसे मूर्ख कुटुंबी धनहीन होने से दुखी होते हैं। बिनु धन निर्मल सोह आकाशा, हरिजन इब परिहरि सब आशा। कहूँ कहूँ वृष्टि शारदी थोरी, को एक पाव भक्ति जिमि मोरी। बिना बादल का आकाश ऐसे सुशोभित हैं जैसे भक्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होता है। कहीं कहीं शरद ऋतु में थोड़ी थोड़ी वर्षा हो जाती है, जैसे बिरले ही मेरी भक्ति पाते हैं।